हेलो स्टूडेंट्स, इन लास्ट और प्रीवियस टू वीडियोस वी लर्न अबाउट केमिकल इक्वेशंस, बैलेंसिंग ऑफ केमिकल इक्वेशंस एंड द टॉपिक इज गोइंग ऑन टाइप्स ऑफ केमिकल इक्वेशंस. व्हाट इट इज टाइप्स ऑफ केमिकल इक्वेशंस, टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस. This topic is continued. Two types we already read, combination and decomposition. The third type of is displacement reaction. What it is? Displacement reaction. Students, displacement, displace, name se clear hai, a more reactive element. In this, what happen? A more reactive element, a more reactive element displace a less reactive, displace a less reactive element from their salt, from their salt. So how it takes place? For an example, we are taking here CuSO4 copper sulfate plus Fe iron gives FeSO4 plus Cu. So students, here you are looking copper sulfate, its color is blue, it is blue in color. Iron is react with this product is form FeSO4. This color is light green. Iska color kaisa aa raha hai? Light green plus copper. So in this, what will we see? The iron is more reactive, is displace copper from copper sulfate, and due to the formation of FeSO4, the color of solution is faded to light green plus copper. Same if you are taking an activity of this in a beaker, we are taking a aqueous solution of copper sulfate. What its color? Now I am telling it is blue. We are putting an iron nail in the solution. After the reactions, if we are putting out the iron nail from the solution, we are getting a brown deposition on the iron nail. This is what the copper iron is displaced copper from copper sulfate solution, and what is form the FeSO4 and copper. This copper is deposited on the iron nail. So this is a simple activity. Next, we can see the type of chemical reaction, double displacement reaction. What about the double displacement reaction? Double displacement reaction. In this reaction, two atoms or ions are exchanged by another two. Simply हम याद रख सकते हैं इसको. In this, what happen? Mutually ions are exchanged. Mutually ions are exchanged. In reactions में क्या होता है? Ions are mutually exchanged. How? For an example, if we are taking sodium sulfate SO4, that is aqueous solution, we are putting Aq with bracket, plus barium chloride, it is also aqueous solution because ions are free in only aqueous solution. The product here form BaSO4, it is a precipitate solid substance, plus product here what form NaCl, it is what of an aqueous solution. So in this, how ions mutually exchange? See here, in sodium sulfate there are two ions Na
प्लस, और दूसरा आयन क्या है इसके अंदर, बी सॉरी दूसरा आयन इसमें क्या है, SO4 2 माइनस. ओके, इन BaCl2 हियर आर द आयन्स बैरियम प्लस 2 एंड क्लोराइड माइनस. सो दिस Na इट इज म्यूचुअली एक्सचेंज बाय Cl एंड यू आर गेटिंग द प्रोडक्ट ऑफ NaCl एंड दिस Ba एंड SO4 वी आर गेटिंग. सो व्हाट हियर Na एंड दिस Cl द प्रोडक्ट हियर NaCl एंड दिस Ba एंड SO4 द प्रोडक्ट हियर व्हाट ऑफ BaSO4. सो दिस यू आर लुकिंग हाउ दैट आयन्स आर म्यूचुअली एक्सचेंज. ओके, नाउ द नेक्स्ट टाइप ऑफ रिएक्शन हियर इट इज वी आर फर्स्ट ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन. द फिफ्थ इट इज ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन. स्टूडेंट्स देर आर मैनी डेफिनेशंस ऑफ ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन बट वी हैविंग ऑन द बेसिस ऑफ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. द फर्स्ट हियर वॉट ऑफ प्रोसेस ऑक्सीडेशन. ऑक्सीडेशन मीन्स सिंपली याद रखना हमको इट इज एडिंग ऑफ ऑक्सीजन टू द इन अ केमिकल चेंज. एडिंग ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का एड होना एंड या और हम कहें इसको एडिंग ऑफ ऑक्सीजन और रिमूविंग ऑफ हाइड्रोजन. अगर किसी केमिकल प्रोसेस में ऑक्सीजन एड हो रहा है और रिमूविंग ऑफ हाइड्रोजन दैट इज द वर्ड ऑफ ऑक्सीडेशन. ठीक है ना. या फिर अगर हम एक एग्जाम सेकेंड देखें रिडक्शंस की बात करें तो रिडक्शन मीन्स वॉट इसका अपोजिट है. अपोजिट मीन्स वॉट एडिंग ऑफ हाइड्रोजन, एडिंग ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का एड होना और रिमूविंग ऑफ ऑक्सीजन या फिर ऑक्सीजन का क्या होना, रिमूव होना. दीज आर द पार्ट ऑफ सिंपल टर्म्स वी यूजिंग एडिंग ऑफ ऑक्सीजन और रिमूविंग ऑफ हाइड्रोजन, रिडक्शन एडिंग ऑफ हाइड्रोजन और रिमूविंग ऑफ ऑक्सीजन. नाउ एग्जाम्पल इफ यू आर लुकिंग द कॉपर व्हेन हीटेड विद द ऑक्सीजन. अगर हम कॉपर को ऑक्सीजन के साथ हीट कर रहे हैं, कॉपर इट्स कलर इज वॉट ऑफ शाइनी ब्राउन. इट हीटेड विद ऑक्सीजन द फॉर्म कॉपर सेकेंड ऑक्साइड. दिस कलर इज वॉट ऑफ ब्लैक. किस कलर कंपाउंड बना ब्लैक. बट हियर वी आर लुकिंग दिस ऑक्सीजन इज वॉट ऑफ एडेड टू कॉपर एंड वॉट फॉर्म कॉपर ऑक्साइड. दिस इज अबाउट वी कैन से द ऑक्सीडेशन. यहाँ पर क्या हो रहा है, ये ऑक्सीडेशन हो रहा है. फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर लुकिंग द नेक्स्ट एग्जाम्पल, अगर हम नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करें, दिस कॉपर ऑक्साइड इज फॉर्म ओवर दैट इज हाइड्रोजन इज पासिंग. द हाइड्रोजन इज रिएक्ट द प्रोडक्ट हियर फॉर्म कॉपर प्लस H2O. नाउ इन दिस रिएक्शन यू आर वॉचिंग कॉपर ऑक्साइड से क्या बना, कॉपर, और इस हाइड्रोजन से क्या बना, वाटर. अब इस कॉपर ऑक्साइड में से हाइड्रोजन निकला, रिमूव हो रहा है, तो हम इसको क्या कहेंगे प्रोसेस को, इट इज रिडक्शन. और इस हाइड्रोजन के साथ वाटर एड हो रहा है, सॉरी ऑक्सीजन एड हो रहा है, तो व्हाट इट इज सेड टू बी द ऑक्सीडेशन. सो दिस इज व्हाट ऑफ दोज रिएक्शंस इन विच, ठीक है ना, व्हाट वी आर सेइंग हियर, दोज रिएक्शन इन विच ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन एंड रिडक्शन गोइंग ऑन साइमल्टेनियसली, गोइंग ऑन साइमल्टेनियसली. अगर ये साइमल्टेनियसली चल रहा है दैट इज या दोज रिएक्शन इन ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन गोइंग ऑन साइमल्टेनियसली दे आर रेडॉक्स रिएक्शन. उन्हें हम क्या कहेंगे, रेडॉक्स रिएक्शन. दिस इज फिफ्थ टाइप. रेडॉक्स मीन्स रिडक्शन प्लस ऑक्सीडेशन. सो अबो इक्वेशन यू आर लुकिंग कॉपर ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन गिव्स, सो कॉपर ऑक्साइड इज रिड्यूस एंड हाइड्रोजन इज ऑक्सीडाइज. ठीक है ना. एच डब्ल्यू सी यू ओ प्लस सी गिव्स CU plus CO.
You should identify the reduction and oxidation. Number 2, MnO2 plus HCl gives MnCl2 plus H2O plus Cl2. In both equations, आपको find करना है कि which substance is oxidized and which is reduced. Thanks all for today, and this is all 5 type of chemical reactions are completed.